अब्दुल्ला भाई क्या हुआ, कटिंग क्यों रोक दी है? आप देख सकते हैं कि छोटा ब्लेड ना साइड पे जा रहा है ना आगे आ रहा है। अब पता नहीं क्या मसला इसको हुआ, क्या नहीं हुआ। तो क्या मसला बना अब्दुल्ला भाई को पता लगा? हम आते ही बताएंगे आपको। अब आते ही बताएंगे हमें क्या मसला बना? शाम को